साथियों, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मेरे पति दुबई से पैसा कमाकर वापस घर आ रहे हैं और मैंने अपने चेहरे पर इतना मेकअप कर लिया जिसकी वजह से मेरे चेहरे का बहुत बुरा हाल हो गया है और मुझे अब बहुत डर लग रहा है क्योंकि मेरे पति ने मुझसे पहले ही बोल रखा है कि अगर तू मुझे पहले के जैसी नहीं मिली तो मैं वापस लौट कर चला जाऊंगा। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना उनके घर आने से पहले अपने चेहरे पर ऐसा मेकअप कर लिया जाए जिसे देखकर मेरे पति खुश हो जाएं। फिर क्या साथियों, मैं अपने चेहरे पर मेकअप करने लगती हूँ। मित्रों, अब मेरा मेकअप कंप्लीट होने वाला है, लेकिन अंत में मेरे पति ने कुछ ऐसा बोल दिया जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। उसे देखने से पहले मैं शराब देती हूँ तेरी माँ मर जाएगी अगर आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। लास्ट में पति बोला, तूने तो कमाल कर दिया, तू तो बहुत सुंदर लग रही है।